नमस्कार दोस्तों, आपका धन्वंतरी कृपा हेल्थ सेंटर में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, आज मैं एक ऐसी औषधि के बारे में बताने वाला हूँ। बहुत कम लोगों ने ऐसा सुना है और बहुत कम लोगों ने इसका प्रयोग किया होगा। दोस्तों, मुझे जैसा कि लोगों की डिमांड आती है कि लिंग में जो तनाव है तुरंत आना चाहिए, तो आज मैं उसी दवा का नाम बताने वाला हूँ, उसकी प्रयोग विधि, वो किस किस काम आती है, ये आप ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, जिस किसी को भी किसी भी प्रकार का सेक्सुअल डिसऑर्डर है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या है, हस्तमैथुन से संबंधित जो आपको समस्या आ चुकी है, जो अत्यधिक शराब पीता है या दूसरा किसी प्रकार का नशा करता है, ये दवा किसी भी प्रकार की नपुंसकता आपके भीतर आ चुकी है, ये दवा दोस्तों उसके लिए रामबाण है। और लिंग में इसके बराबर तनाव लाने वाली दवा कोई नहीं है। तो दोस्तों, अब आगे बढ़ने से पहले मैं सभी माता भाइयों बहनों से निवेदन करूंगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जैसा कि आज हिमाचल में बारिश का लगातार 8वां दिन है और बारिश में भीगते भागते थोड़ा तबीयत खराब हो गई है, गला बैठ गया है, खांसी भी हो चुकी है। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के अंदर ही खांसी का आपको ऐसा उपयोग बताने वाला हूँ कि आप चाहे कितनी भी खांसी की दवाई पी रहे हो, बच्चे को हो, बड़ों को हो, बूढ़ों को हो, और आज मैं अपने लिए उस दवाई को बनाऊंगा। मैं इसी वीडियो के माध्यम में आपको ये प्रयोग भी बताने वाला हूँ। दोस्तों, अब वो जो दवाई है, उस दवाई का नाम है चूड़ामणि रस। उस दवाई का नाम है काम चूड़ामणि रस। फिर से रिपीट कर देता हूँ, अगर किसी को सुनाई ना दे या साफ सुनाई ना दे, उस दवा का नाम है काम चूड़ामणि रस। अब इसको लेना कैसे है? इसकी एक गोली दिन में एक बार पानी से ले लें, शहद से ले लें। अब खाने कितने दिन है, जिस किसी के भीतर नपुंसकता आ चुकी है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, वो लगातार इसका 1 महीना प्रयोग करें, इससे ज़्यादा नहीं। क्योंकि अगर इसको आप लंबा टाइम लेते हैं तो फिर इसके साइड इफेक्ट हैं। क्योंकि इस दवा के अंदर ऐसे घटक होते हैं कि अगर आप इस दवा को लंबा टाइम लेते हैं तो इसके साइड इफेक्ट है। फिर आपने क्या करना है, अगर आपने 1 महीना लेकर के इसको लिया, नहीं फायदा हुआ, 1 महीना गैप कर दीजिए। 1 महीना ले लिया, दोबारा से 1 महीना छोड़ करके आप ठीक हो गए, फिर इसका प्रयोग नहीं करना है। फिर अगर आपको इसका प्रयोग करना है तो कम से कम 2-3 महीने का गैप करके इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 दिन ले सकते हैं। अब थोड़ा सा दोस्तों बात समझने वाली है कि एक होता है तुरंत वाला काम। आदमी के भीतर 2 प्रकार का गुस्सा होता है, एक अस्थायी और एक स्थायी। अस्थायी गुस्सा ऐसा होता है, बहुत डेंजर होता है, वो आदमी को एकदम आग बबूला हो जाता है। ऐसा व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को मार सकता है, खुद भी मर सकता है। एक होता है स्थायी गुस्सा। एक बार गुस्सा आ गया तो वो अंदर ही अंदर सांप की तरह महीना 6 महीना अंदर विष घोलता रहेगा। अगर किसी ने ऐसे व्यक्ति को गाली दे दी तो वो जल्दी भूलने वाला नहीं होता है,
उसको याद रखता है, उसको स्थायी गुस्सा बोलते हैं। कहने का भाव ये है कि अगर आपने, ये तो मैंने आपको, ये जो ट्रीटमेंट है ये अस्थायी है। अगर आपको स्थायी ट्रीटमेंट करना है सांस में, तो इस दवा का आप सेवन कर सकते हैं। लेकिन इसका जैसे मैंने बताया, इसके साथ जो हर्बल चीज़ें होती हैं, वीर्य को बनाने वाली जो दवाइयाँ हैं, फिर कड़कपन के लिए, या फिर जैसे टाइमिंग के लिए, या जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है उसको बनाने के लिए, तो वो आपने जो हर्बल चीज़ें हैं उसका साथ में इस्तेमाल जरूर करना है, ताकि ये जो कामचूड़ामणि रस है आपको भरपूर फायदा मिले। दोस्तों, अगर कोई थक चुका है दवाइयाँ लेकर के, लोग बोलते हैं जी हमें ठगा गया, हमने वहाँ से दवाई खाई, वहाँ से दवाई खाई, मुझसे मत दवाई लो। मैं दावा करता हूँ आपसे, आप जो है कामचूड़ामणि रस लेकर के देखिए, आपको रिजल्ट मिलेगा। लेकिन दोस्तों, मैं जो बनाता हूँ, मैं हर्बल चीज़ों का इस्तेमाल करता हूँ, जिसके अंदर किसी प्रकार की मेटल का, धातु का प्रयोग नहीं करता हूँ, ना ही मैं किसी नशीली चीज़ का जैसे अफीम, भांग इत्यादि का प्रयोग नहीं करता हूँ। मैं टोटली हर्बल यूज़ करता हूँ, जिससे किसी को नुकसान ना हो। लेकिन ऐसा नहीं है कामचूड़ामणि रस आप नहीं खा सकते, इसको लें, लेकिन इसका जैसे मैंने आपको तरीका बताया, इसको दीर्घकालीन लंबे समय तक नहीं लेना है। एक गोली दोस्तों आपको बहुत चमत्कार दिखा देगी। आप बोलेंगे मैंने इतनी जगह से दवाई खाई, ये खाया, कोई फायदा नहीं हुआ। तो मैं किसी कंपनी का नाम ले रहा हूँ, जिस किसी कंपनी, अच्छी कंपनी की आप ले लें, आप यूज़ करें, आपको स्वतः इसका फायदा मिलेगा। जो थक चुके हैं, ठगे जा चुके हैं, वो दवाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, जहाँ तक रही मेरी बात, तो दोस्तों मैं हर्बल चीज़ें ही बनाता हूँ, और उनका भी अगर इसके साथ आप ऐड कर लेंगे तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। अदरवाइज आप अकेली कामचूड़ामणि रस का इसका रिजल्ट देख सकते हैं। अब दूसरी बात दोस्तों, मैंने खांसी की बात कही थी। जिस बच्चे की खांसी न जाती हो, बड़े बुजुर्ग की खांसी न जाती हो, हजारों कप सिर्फ पी लें चाहे, आप क्या करें, एक बाजार में आता है सीतोपलादी चूर्ण। सीतोपलादी चूर्ण सभी लोग जानते हैं, लेकिन यहाँ एक छोटा सा भेद है। 50 या 60 ग्राम की वो डब्बी होती है। आपको हल्दी लेनी है, घर की हल्दी को आपने मोटी कढ़ाई में उसको भूनना है, सिर्फ हल्दी को, और उतनी देर भूनना है जब उससे धुआं ना निकल जाए, यानी कि वो धुआं छोड़ती रहे, लगातार छोड़ती रहेगी। आप ऐसा सोचेंगे कि जल गई, लेकिन जब आप उसको पलटा मारेंगे वो फिर पीली नजर आएगी। तो इस तरह से काफ़ी देर वो धुआं छोड़ती रहेगी। धीमी आंच के ऊपर इसको पकाना है। तो इस तरह से आप करेंगे। फिर आप क्या करें ना कि फिर उसको ठंडा होने पर उसका वेट करना, वजन करना उसका। अगर आपके पास सीतोपलाद की 50 ग्राम की डिब्बी है, तो भुनी हुई जो हल्दी है उसको आपने 50 ग्राम लेके उसके अंदर डाल देना है। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। अच्छी तरह से मिक्स कर लिया, फिर इसको आपने 1 से 1.5 ग्राम, इसकी डोज बहुत ज़्यादा होती है दोस्तों। जितनी बड़ी छाती जाम हो, ये तुरंत आपकी छाती को खोलेगी। जितना आपका कफ फंसा है, बलगम बन रहा है, ये तुरंत राहत देने वाला है दोस्तों। इस नुस्खे को नोट करके रखिए, क्योंकि इसके बाद जैसे सर्दियों का मौसम आने वाला है, अगर आप इसको बना के रख लेंगे, ये पूरे परिवार के लिए आपको काम आने वाली चीज़ें। नोट कर लीजिए इस बात को। ये नुस्खे नहीं मिलेंगे जो मैं आपको बताता हूँ, ये मनगढ़ंत नुस्खे नहीं है, ये प्रैक्टिकल है। ना जाने मैंने कितने बच्चों को इस दवा से ठीक किया है। तो दोस्तों, अंत में मैं सभी माता भाइयों बहनों से यही निवेदन करूंगा कि आप इस वीडियो को
ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।